Sir. I beg to move that the Muslim Women's Protection of Rights on Marriage Bill 2017 be taken up for consideration. Sir, you want? Sir. I will call you next, I will call you, please. Sir, आज हम बहुत ही ऐतिहासिक बिल इस सदन के सामने और देश के सामने प्रस्तुत कर रहे हैं सर। मैं बहुत संक्षेप में अपनी बात रखूंगा सर, लेकिन वो रखना बहुत जरूरी है। तीन तलाक से देश की महिलाएं बहुत ही पीड़ित हुआ करती थी। और इस पीड़ा का आलम ये था सर, कि 22 अगस्त 2017 को सुप्रीम कोर्ट ने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल बताया, मैं भी उस पर आऊंगा। आज सुबह मैं देख रहा था कि रामपुर की एक महिला को तीन तलाक से इसलिए घोषित कर दिया गया, निकाल दिया गया कि वो सुबह देर से उठी थी। उसका एनआई को कमेंट, ये पूरा अखबारों में है। तो सुप्रीम कोर्ट ने 22 अगस्त को ये साफ साफ कहा कि होल ट्रिपल तलाक, तलाक के बिद्दत इस अनकॉन्स्टिट्यूशनल। There were three decisions sir, I would like to very briefly indicate that. Justice Nariman and Justice Lalit clearly held it is arbitrary, unconstitutional and non-est. Justice Kurian Joseph in his judgment said it is bad in theology and what is a sin in theology cannot be a good in law. He held it to be illegal. Chief Justice Kehar and Justice Nazir Ahmad said the practice for a long time. But instead of saying anything ourselves, we would request the parliament to frame a law. And sir, in particular, I would like to mention paragraph 199 of the judgment of Justice Kehar. It's very important because we are discussing a bill. We therefore hereby direct the Union of India to consider appropriate legislation, particularly with reference to triple bidat, talaq e bidat. We hope and expect that the contemplated legislation will also take into consideration advancement in Muslim personal law, Shariat as have been corrected by legislation the world over, even by theocratic Islamic states. We would therefore implore the legislature, it's very important, honorable Deputy Speaker sir, we would therefore implore the legislature to bestow its thoughtful consideration to this issue of paramount importance. We would also beseech different political parties to keep their individual political gains apart while considering the necessary measures requiring legislation. उन्होंने एक बात और कही, till such time legislation in matter is considered, we injunct triple talaq for 6 months. Therefore, the essence of the judgment is two judges holding it to be unconstitutional, arbitrary. One judge, honorable judge saying it is completely illegal because it is a sin in theology and in Quran. What is a sin cannot be legal. And two judges saying we are staying for 6 months imploring the parliament to come with the law. Sir, मैं एक बात और कहना चाहूंगा, Justice Khalid of Kerala High Court. He has given a very sterling observation in Muhammad Hanifa's case, which was recorded by Justice Kurian Joseph in his judgment of Constitution Bench. And these are sterling words, Justice Khalid of Kerala High Court. Should Muslim wives suffer this tyranny for all times? Should their personal law remain so cruel towards these unfortunate wives? Can it not be amended suitably to alleviate their sufferings? My judicial conscience is disturbed at this monstrosity. The question is whether the conscience of the leaders of public opinion of the community will also be disturbed. Judiciary in various judgments have been conveying their concerns from time to time. And sir, in particular sir, I would like to quote what Justice Kurian Joseph in his very sterling words said, they are very important for this. Paragraph 26, what is held to be bad in Holy Quran cannot be good in Shariat, and in that sense what is bad in theology is bad in law as well. And Justice Nariman and Justice Lalit clearly said it is unconstitutional and arbitrary. Deputy Chairman sir, Speaker sahab, हमें उम्मीद थी कि Supreme Court के इस फैसले के बाद देश में
की स्थिति सुधरेगी। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड भी इस मामले में पार्टी था। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ ने बहस किया कि यह हमारा जाति मामला है, हमारा पर्सनल लॉ इसमें कोर्ट इंटरफेयर नहीं करे। और उन्होंने यह भी कहा यह गलत है लेकिन हम इसको सुधारेंगे, इसको हमारे ऊपर आप छोड़ दें। तो कोर्ट ने कहा हम ऐसे ही नहीं छोड़ेंगे, आप एफिडेविट फाइल करिए। और ऑनरेबल डिप्टी चेयरमैन सर, आई वुड सीक योर काइंड इंडल्जेंस टू रीड ओनली फ्यू पैराग्राफ्स ऑफ व्हाट द मुस्लिम पर्सनल लॉ सेड, बिकॉज आई एम रीडिंग पैराग्राफ 97 ऑफ द जजमेंट। आई एम द सेक्रेटरी ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, दैट इज हाउ यू सेड टू आई से एंड सबमिट द ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड विल इश्यू एन एडवाइजरी थ्रू इट्स वेबसाइट पब्लिकेशन एंड सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, देयर बाय एडवाइज द पर्संस हु परफॉर्म निकाह एंड रिक्वेस्ट एंड डू द फॉलोइंग। एट द टाइम ऑफ परफॉर्मिंग निकाह द पर्सन परफॉर्मिंग द निकाह विल एडवाइज द ब्राइडग्रूम मैन दैट इन केस ऑफ डिफरेंस लीडिंग टू तलाक द ब्राइडग्रूम मैन शैल नॉट प्रोनाउंस थ्री डाइवोर्स इन वन सिटिंग। बी एट द टाइम ऑफ परफॉर्मिंग निकाह मैरिज द प्रीस्ट परफॉर्मिंग द निकाह विल एडवाइज बोथ द ब्राइडग्रूम मैन and the bride woman to incorporate a condition in the nikahnama to exclude resorting to pronouncement of three divorces by husband in one sitting. And third, most important, I say and submit, in addition, the board is placing on record, the working committee of the board had earlier already passed certain resolutions in the meeting held on 15th and 16th April 2017 in relation to divorce in the Muslim community. Thereby it was resolved and convey a code of conduct to be followed in the matters of divorce, particularly emphasizing to avoid pronouncement of three divorce in one sitting. Muslim personal law board ne supreme court ke samne affidavit diya aur kaha ki hum samjhayenge, hum batayenge, hum mana karenge. Hame bhi umeed thi 22 august 2017 ko supreme court ka faisla hoga aur hamare paas 3 din pehle ki report hai media se, baki source se, government ki information aayi hai. लगभग 300 ट्रिपल तलाक हुए हैं 2017 में, जिसमें 100 सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हुए हैं। और उसकी तारीख, सबसे बड़ी तारीख है आज के सुबह का ये खबर कि एक पत्नी लेट से उठी तो पति ने कहा तलाक तलाक तलाक, गेट आउट। अब इससे डिप्टी स्पीकर साहब, इससे एक बड़ा सवाल उठता है जो मैंने आरंभ में कहा था। आज बांग्लादेश में ट्रिपल तलाक को रेगुलेट किया गया है, आज इजिप्ट में रेगुलेट किया गया है, मोरक्को में रेगुलेट किया गया है, ट्यूनिशिया में रेगुलेट किया गया है, आपके इंडोनेशिया में रेगुलेट किया गया है, मलेशिया में रेगुलेट किया गया है, पाकिस्तान में भी रेगुलेट किया गया है। और पाकिस्तान एक आतंकवादी मुल्क है, हम सभी जानते हैं। लेकिन एक बात हमें ध्यान रखना चाहिए कि बांग्लादेश ने उस ऑर्डिनेंस को स्वीकार किया है, और मैं उसको भी पढ़ूंगा। 1961 में एक ऑर्डिनेंस लाया गया था जिसमें साफ लिखा हुआ है कि आपको डाइवोर्स के पहले आर्बिट्रेशन काउंसिल के यहां बताना पड़ेगा कि मैंने अपनी पत्नी को नोटिस दिया है, और फिर आर्बिट्रेशन काउंसिल उस पर विचार करेगी, और अगर आपने यह कार्रवाई नहीं फॉलो की तो आपको एक साल की सजा होगी। ऑनरेबल डिप्टी स्पीकर सर, मैं चाहूंगा हाउस के सामने मैं उसको प्रस्तुत करूं कि दुनिया कहां चली गई है जो इस्लामिक मुल्क है, और हम कहां हैं, ये हम आपको बताना चाहते हैं। ये देखिए बांग्लादेश का कानून है, एंड आई एम रीडिंग क्लॉज 7 ऑफ द बांग्लादेश लॉ विच इज मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961 दे इनकॉर्पोरेटेड। एनी मैन हु विशेस टू डाइवोर्स हिज वाइफ शैल एज सुन एज मे बी after the pronouncement of talaq in any form whatsoever, mark the word, in any form whatsoever, give the chairman in notice writing of his having done so and shall apply a copy thereof to the wife. And what is the next? Whoever contravenes the provision of subsection 1 shall be punishable with simple imprisonment for a term which may extend to 1 year, or with fine, or which may extend to 10,000 taka or both. मैं अब जरा पाकिस्तान का कानून भी जो पढ़ाना चाहता हूं। कुछ लोग को पाकिस्तान से
पाकिस्तान को ऑब्जर्व भी करते हैं, प्रभावित भी होते हैं, इसलिए बता रहा हूं। पाकिस्तान आतंकवादी देश है, हम सभी जानते हैं, लेकिन यहां पर मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961 क्लॉज 7, एनी मैन हु विशेज टू डाइवोर्स हिज वाइफ शैल एज सुन एज मे बी आफ्टर द प्रोनाउंसमेंट ऑफ तलाक इन एनी फॉर्म व्हाट्सएवर गिव द चेयरमैन नोटिस इन राइटिंग ऑफ हिज हैविंग डन सो एंड शैल अप्लाई ए कॉपी देयर ऑफ टू द वाइफ Whoever contravenes the provision of section 1 shall be punishable with simple imprisonment for a term being extended to 1 year or fine or being extended to 5,000 rupees. Honorable Deputy Chairman, sir, countries like Afghanistan, Morocco, Tunisia, Turkey, Indonesia, Egypt, Sri Lanka, Iran, Pakistan, Bangladesh, apart from others, have regulated triple talaq. Aaj main आपके माध्यम से सदन के सामने एक बात उठाना चाहता हूं और सदन के माध्यम से देश के सामने कहना चाहता हूं, जो इस्लामिक मुल्क है उन्होंने तीन तलाक को रेगुलेट किया है। उन्होंने कहा है कि आप एक बार में तलाक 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 नहीं बोल सकते, यह है रेगुलेशन। अगर आपको तलाक देना है अपनी पत्नी को नोटिस दीजिए, यह रेगुलेशन। आप आर्बिट्रेशन काउंसिल को खबर करिए, यह है रेगुलेशन, वो आपके आर्बिट्रेशन कराएंगे और अगर आपने उसका वायलेट किया तो एक साल की सजा जाएंगे, यह है रेगुलेट करना। बाकी लोगों ने किया है मेंटेनेंस ऑफ सिस्टम। तो एक बड़ा सवाल जो आज इस सदन के सामने मैं बड़े अदब से उठाना चाहता हूं कि इस्लामिक मुल्कों में तीन तलाक को रेगुलेट किया गया, हिंदुस्तान तो एक सेकुलर मुल्क है, एक रिपब्लिक है, अगर यहां पर हमारे तीन तलाक की त्यक्ता पत्नियों के साथ ये जुल्म होता है, ये अमानवीय व्यवहार होता है, तो क्या हमें खामोश रहना चाहिए? ये बड़े सवाल है जिसका उत्तर इस सदन को देना पड़ेगा। दूसरी बात है आदरणीय उस डिप्टी स्पीकर साहब, हम किसी शरिया में इंटरफेयर नहीं करना चाहते। अभी मैं इस बिल पर आता हूं बहुत संक्षिप्त में, हम किसी शरिया पर इंटरफेयर नहीं करना चाहते। यह पूरा बिल सिर्फ तीन तलाक तलाक के बिद्दत पर है जिसको सुप्रीम कोर्ट ने सिन माना, इलीगल माना, अनकॉन्स्टिट्यूशनल माना और इस कोर्ट से गुहार की कि हम कानून पास करें। सर, मैंने पूरे बाकी देशों में, मुस्लिम देशों में भी मेंटेनेंस को जानने की कोशिश की, हर जगह एक वसूल है जो एक इंसानी वसूल है। वसूल क्या है कि पति का फर्ज होता है अपनी पत्नी को मेंटेन करना, उसको सब्सिस्टेंस देना, उसके रोटी की चिंता करना और बाल बच्चों की परवरिश करना। द ऑब्लिगेशन टू मेंटेन द फाइव एंड द चिल्ड्रन इज ए कॉन्टिन्यूअस सोशल मोरल ऑब्लिगेशन ऑफ हस्बैंड ऑल ओवर, विद इट द हिंदू लॉ और द मुस्लिम लॉ और द शरिया और द पारसी लॉ और एनी अदर लॉ, क्रिश्चियन लॉ। आई डिड नॉट टेक द टाइम, आई हैव गॉट द रेफरेंस फॉर एवरीवेयर। लेकिन जो बड़ा सवाल यह है कि हिंदुस्तान को आजाद हुए 70 साल हो गए, हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन पर गर्व करते हैं और आजकल कुछ लोग कॉन्स्टिट्यूशनल नेशनलिज्म की बात करते हैं, अच्छा लगता है सुनकर। जब हम हिंदुस्तान के नेशनलिज्म की बात करते हैं वो कहते हैं नो नो नो, वी बिलीव इन कॉन्स्टिट्यूशनल नेशनलिज्म। उसी कॉन्स्टिट्यूशन का एक फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 14, आर्टिकल 15 जो महिलाओं के खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन को रोकता है। जब ऐसे हमारे तीन तलाक की पीड़ित महिलाएं डिस्क्रिमिनेट होती हैं तो कहा जाता है हमारे शरिया में आप दखल कर रहे हैं, ये बड़े सवाल है। तो मैंने जो आरंभ में कहा था ऑनरेबल डिप्टी स्पीकर सर, द इश्यू इज नॉट ऑफ रिलीजन, द इश्यू इज नॉट ऑफ फेथ, द इश्यू इज नॉट ऑफ पूजा, द इश्यू सिंपली इज जेंडर जस्टिस, जेंडर डिग्निटी एंड जेंडर इक्वालिटी। ये बस आई विल टेक 2 मिनट्स मोर, जस्ट 2 मिनट्स मोर। सर, ये हमने बिल क्या बनाया है? ये बिल हमने बनाया है सर, बहुत छोटा सा बिल है सर, और उस बिल में एक बात है कि तलाक बिद्दत को गैर कानूनी बताया गया। अगर आप कहेंगे तो आप जेल जाएंगे, आपको अपनी पत्नी को सब्सिस्टेंस अलाउवेंस और बच्चों को देना पड़ेगा फॉर देयर मेंटेनेंस, फॉर देयर रोजी रोटी। और तीसरा कहा है कि आपके जो पत्नी है माइनर बच्चों की कस्टडी,
सर सुबह से दो दिन से टीवी पर चल रही है खबरें, अभी भी हम लोग देख रहे थे, रोज देखते हैं, आपने निकाल दिया उसके दूध बीचे दूध पीते हुए बच्चे को घर में छीन कर रख लिया। वो माँ रोती है कि एक तो मैं फुटपाथ पर भेज दी गई और मेरा बच्चा भी हमसे दूर है, क्या करे संसद, खामोश बैठी रहनी चाहिए। अब लोग पूछ रहे हैं जेल जाएगा तो कैसे दिया जाएगा, अरे सीधा जवाब है, पुलिस से उसको बेल नहीं मिलेगा, लेकिन वो कोर्ट में तो मजिस्ट्रेट में बेल के लिए अप्लाई कर सकता है, और मजिस्ट्रेट को ये पावर है जैसे 125 में है, जैसे 86 एक्ट में है जो डाइवोर्स के बाद लागू होता है, कि मजिस्ट्रेट इसकी आपकी इनकम कितनी है, आपकी हैसियत कितनी है, इसके बारे में विचार करके आपकी चिंता करेगा। सर मुझे एक जो अंतिम बात कहनी है वो बहुत जरूरी है सर, मैं इस देश का कानून का भी मंत्री हूं, देश का आईटी का भी मंत्री हूं। आज आईटी के क्षेत्र में हिंदुस्तान जिस ऊंचाई पर जा रहा है सर, मैं देखता हूं सर, छोटे शहरों में हमने बीपीओ लाने की एक योजना बनाई है सर, आज यूपी में, बिहार में, महाराष्ट्र में, साउथ इंडिया में, अभी मैं तमिलनाडु में था, वहां तिरुची में, तिरुचिरापल्ली में, सब जगह बीपीओ खुला है। पटना में मैं गया था एक जगह, पुराने पटना शहर में, वो मुस्लिम डोमिनेटेड था सर, बुरका पहने हमारी नौजवान बेटियां आई थी और कंप्यूटर उनके हाथ में था, तो उनकी आंखों में मैंने एक आशा भरी उत्साह का एहसास किया। एक तरफ हिंदुस्तान को हम इतना आगे बढ़ा, डिजिटल इंडिया, मेक इन इंडिया, स्किल इंडिया, और एक तरफ तलाक तलाक तलाक, गेट आउट, बाकी जिंदगी खत्म। कुछ लोग ये सवाल कर रहे हैं जब वो गैरकानूनी हो गया तो अपराध कैसे होगा, इट इज अ डिटरेंट कि जिसको सुप्रीम कोर्ट ने गलत कह दिया फिर भी आप कर रहे हैं, तो क्या संसद खामोश रहनी चाहिए, ये बड़े सवाल है। डिप्टी स्पीकर साहब मुझे अंत में इस सदन से एक अपील करनी है, और वो अपील क्या करनी है, ये सदन कानून भी बनाती है लेकिन ये लोकसभा हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पंचायत भी है, और मेरी अपील क्या है इस सदन से, सबसे बड़ी पंचायत से, सबसे पहली मेरी अपील है हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पंचायत से कि इस बिल को सियासत के सलाखों से ना देखा जाए, ये मुझे पहली अपील करनी है। दूसरी अपील करनी क्या है, हमें हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पंचायत से हमें अपील करनी है इस बिल को दलों की दीवारों में ना बांधा जाए। तीसरी अपील मुझे क्या करनी है हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पंचायत से, इस बिल को मजहब के तराजू पर ना तौला जाए। और चौथी अपील मुझे क्या करनी है इस हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पंचायत से, इस बिल को वोट बैंक के खाते से ना परखा जाए। यह बिल है हमारी खवातीन, बहनों, बेटियों की इज्जत, आबरू और इंसाफ का, उनकी गरिमा, उनके न्याय का। अगर इस सवाल से हम देखेंगे तो मैं आज इस सदन से, मुझे मालूम है यह सदन कई बार ऊंचाई पर खड़ा होता है, और मैं इस सदन के उस ऊंचाई की विरासत को अपील करना चाहता हूं कि आज हमने अपने सियासी झगड़े छोड़े, आज हिंदुस्तान की अपनी मुसलमान महिलाओं की बेटियों, बहनों के लिए हम खड़े हो जाएं, और ये सदन कहे अगर तुम्हें इंसाफ नहीं मिलता तो ये सदन तुम्हें इंसाफ देगी, खड़ी है। यही गुजारिश करता हुआ मैं इस बिल को आपके सामने पेश करता हूं, बड़ी कृपा, धन्यवाद।